एंड वेलकम टू माय चैनल रियाज स्पिरिचुअल रेमेडीज़। आज मैं बताऊंगी कि कफ कोल्ड को आप ईएफटी से कैसे एक दिन में ठीक कर सकते हैं, कैसे आप अपने बच्चे का कफ कोल्ड ठीक कर सकते हैं, अपने किसी भी रिलेटिव का, अपने पेरेंट्स का, किसी का भी कफ कोल्ड ईएफटी के थ्रू बहुत ही फास्ट, बहुत ही जल्दी हील किया जा सकता है। लेकिन इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, मिलियन थैंक्स टू नारायण सर, जिनकी टीचिंग्स की वजह से मेरी लाइफ में बहुत सारे मिरेकल्स क्रिएट हुए हैं। साथ ही उन सभी फॉलोअर्स का मिलियन थैंक्स जो मुझे फॉलो करते हैं, मेरी बताई हुई टीचिंग्स को जो नारायण सर की हैं उसे फॉलो करते हैं, अपनी टेस्टिमोनी मेरे साथ शेयर करते हैं और बहुत सारा प्यार एंड रिस्पेक्ट मुझे देते हैं। तो चलिए आज सीखते हैं कि ईएफटी से कफ कोल्ड को कैसे क्योर कर सकते हैं। मैं जो ईएफटी करती हूँ वो हमेशा इस तरह का ब्लैक टर्मिन स्टोन होता है। अगर आप ब्लैक टर्मिन स्टोन खरीदना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे डिटेल्स दे दूँगी। आप पूर्वी जेम्स जिनके साथ मैंने कोलैबोरेट किया उनके साथ आप खरीद सकते हैं। मैंने जो भी मेरे प्रीवियस वीडियोज़ है अमेज़ॉन का लिंक दिया है, प्लीज़ उसके थ्रू आप ब्लैक टर्मिन स्टोन मत खरीदिएगा, क्योंकि मुझे बहुत सारे लोगों ने कंप्लेन की है कि अमेज़ॉन से जो उनके पास ब्लैक टर्मिन आए हैं वो रॉन्ग आए, और मैंने खुद भी एक दो फॉलोअर्स के चेक किए हैं पर्सनली, वो फेक निकले हैं। सो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप पूर्वी जेम्स के थ्रू लीजिए, सो दैट ऑथेंसिटी हो आपके पास जो आपने जेमस्टोन ख़रीदा है उसका। सो मैं कोशिश करूँगी कि मेरे प्रीवियस वीडियोस में जो भी मैंने लिंक दिया है अमेज़ॉन का उसे मैं हटा सकूँ, क्योंकि मैंने जो अमेज़ॉन से लिया था वो मुझे बिल्कुल सही मिला था, उसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी थी। उसका रीज़न यह भी हो सकता है कि आपके पास जब भी कोई चीज़ आती है, कोई भी लाइफ में चीज़ आती है, वो वाइब्रेशनल एनर्जी के अकॉर्डिंगली आती है या फिर फ्रिक्वेंसी के अकॉर्डिंगली आती है। तो शायद मेरे बॉडीज़ के चक्रास काफ़ी ज़्यादा अलाइन है या मेरी बॉडी का वाइब्रेशन लेवल बहुत हाई हो चुका है ड्यू टू चैंटिंग्स एंड ऑल, तो इसलिए मैंने राइट प्रोडक्ट अपनी तरफ ट्रैक किया और मुझे राइट प्रोडक्ट मिला। तो अगर आपको ख़रीदना है तो पूर्वी जेम्स के थ्रू आप खरीद सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसका डिटेल नंबर दे दूँगी, व्हाट्सअप नंबर, और यहाँ पे स्क्रीन पे भी आपको व्हाट्सअप नंबर उसका मिल जाएगा। जिनके पास ब्लैक टर्मिन स्टोन नहीं है वो ईएफटी के लिए फिंगर टैपिंग का भी यूज़ कर सकते हैं, फिंगर से भी टैपिंग कर सकते हैं। ईएफटी को टैपिंग भी कहा जाता है। ईएफटी एक तरह का एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है बॉडी में, उसको टैपिंग करने से वहाँ से हमारे ब्लॉकेजेस रिलीज़ हो जाते हैं। ठीक है, ये होगी हमारी ईएफटी के लिए ब्लैक टर्मिन यूज़ करने का टेक्निक। अब अगर आप खुद के ऊपर टैपिंग कर सकते हैं, दूसरे के ऊपर टैपिंग कर सकते हैं, अगर वो इंसान आपके पास फिजिकली प्रेजेंट नहीं है तो आप कैसे टैपिंग करेंगे? उस केस में मैंने पहले भी अपनी ईएफटी के वीडियोज़ में बताया है कि अगर आपके पास कोई इंसान पर्सनली अवेलेबल नहीं है या फिर आप किसी के ऊपर डायरेक्टली ईएफटी नहीं कर सकते हैं, तो उस केस में आपको 2 से 3 मिनट तक उस इंसान का नाम लेना है। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई इंसान है, मान लीजिए मुझे अपने बेटे के लिए ईएफटी करनी है, तो मैं क्या बोलूँगी? मेरे बेटे का नाम सिद्धार्थ है, तो मैं बोलूँगी आई एम सिद्धार्थ, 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 आई एम सिद्धार्थ। ऐसे आप टैपिंग करते हुए बोल सकते हैं अपने आप को। 2 से 3 मिनट के बाद आप नॉर्मल टैपिंग जो मैं सिखाऊंगी वो आप उसके थ्रू कर सकते हैं, क्योंकि आप उसके सोल में चले जाएंगे ये बोलने से, ये विजुअलाइज करने से, ये सोचने से। पहला तरीका ये है। सेकंड है, जिस इंसान के लिए आपको टैपिंग करनी है उसका आप फोटोग्राफ ले लीजिए, फुल लेंथ का फोटोग्राफ ले लीजिए, एटलीस्ट अप टू द शोल्डर लेवल तक का, और उसकी फोटोग्राफ पे आप पेंसिल से या फिर ब्लैक टर्मिन जो पेंडेंट आता है, पेंसिल पेंडेंट आता है, उससे आप टैपिंग कर सकते हैं उस इंसान के ऊपर। थर्ड तरीका है कि आप चाहे तो कोई भी ईएफटी टैपिंग का प्रिंट आउट निकाल लीजिए गूगल से सर्च करके, और उसके ऊपर उस प्रिंट आउट के ऊपर उस इंसान का नाम लिख दीजिए और टैपिंग करना शुरू कर दीजिए, आइदर पेंसिल से या फिर आप जो पेंसिल पेंडेंट आता है ब्लैक टर्मिन पूर्वी जेम्स से आपको मिल जाएगा। आई थिंक बहुत सस्ता होता है, 200-250 रुपये तक आई थिंक होगा वो आप वहाँ से ले सकते हैं, वो पहन भी सकते हैं। मैं अपने बच्चों को पहनाती हूँ, तो उसके थ्रू आप टैपिंग कर सकते हैं। जब आप पेंसिल से टैपिंग करें तो ध्यान रखें कि जो बैक ऑफ द पोर्शन होता है, पेंसिल का पीछे का पोर्शन जो शार्प नहीं होता है उससे करना है। लेड के साइड वाला पोर्शन यूज़ नहीं करना है टैपिंग के लिए, या फिर
आपके पास कोई भी वुडन चीज़ हो, कोई स्टिक हो, उससे आप टैपिंग कर सकते हैं। और कुछ भी नहीं है तो फिंगर से भी टैपिंग कर लीजिएगा, 1 फिंगर यूज़ कर लीजिएगा। बट बेस्ट है कि पेंसिल या फिर ब्लैक टर्मिन। ब्लैक टर्मिन क्यों यूज़ करती हूँ मैं EFT के लिए, उसका रीज़न ये है कि जब हम ब्लैक टर्मिन से करते हैं तो ब्लैक टर्मिन में पावर होती है निगेटिव एनर्जीज़ को बहुत जल्दी अब्जॉर्ब करने के लिए, और पॉजिटिव एनर्जीज़ को बहुत तेज़ी से वो फ्लो करता है आपकी तरफ। तो जब भी जिस टैपिंग पॉइंट्स पर हम ब्लॉकेज पॉइंट्स पर टैपिंग करते हैं, वहाँ पे वो बहुत फास्टली जो है नेगेटिव एनर्जीज़ को अब्जॉर्ब करता जाता है, ब्लॉकेजेस को रिलीज़ करता जाता है, और साथ ही साथ पॉजिटिव एनर्जीज़ वहाँ पे फ्लो कराते जाता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। EFT कफ कोल्ड के लिए जो जनरली बच्चों में, एडल्ट्स में, ओल्ड एज पे लोगों में ये बहुत ही कॉमन होता है। विंटर सीजन में तो बहुत ही प्रोन हो जाता है, तो अगर कोई EFT करता है तो बहुत फास्टली हील हो जाएगा विदाउट एनी मेडिसिन। मैंने अपने आप को बहुत बार अपना कफ कोल्ड हील किया है बैच फ्लावर रेमेडीज से, चैंटिंग से, EFT से। मेरे बच्चे के लिए मैं हमेशा EFT करती हूँ। मेरे बच्चों का कफ कोल्ड के लिए मैं डॉक्टर के पास नहीं जाती हूँ, मैं EFT एंड बैच फ्लावर से क्योर कर लेती हूँ। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। EFT स्टार्ट करने के लिए कराटे चॉप पॉइंट पे टैपिंग करनी होती है। टुगेदर आई एक्सेप्ट माई सेल्फ डीपली एंड कम्प्लीटली। Together, I accept myself deeply and completely. Together, I accept myself deeply and completely. यहाँ पे आप अपने ये सिम्टम्स को भी बोल सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स को भी बोल सकते हैं, और सिंपल तरीका होता है कि सिर्फ आप एक्सेप्टेंस स्टेटमेंट भी बोल सकते हैं। Then, together, I accept myself deeply and completely. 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 Release resistance on from the cellular level. I am releasing all my thoughts, emotions, and memories from that part of my mind, body, and soul which caused me cough, cold. Together, I accept myself deeply and completely. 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 Sorry, I forgot to say that. To release resistance on from the cellular level. I am releasing all my thoughts, emotions, and memories from that part of my mind, body, and soul which caused me cough, cold. Together, I accept myself deeply and completely. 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 Together, I
accept myself deeply and completely. Together, I accept myself deeply and completely. Release resistance on from the cellular level. I am releasing all my thoughts, emotions, and memories from that part of my mind, body, and soul which caused me cough, cold. Now I will take the second thing, that is bash flower remedies. Rescue remedy: walnut, crab apple, white chestnut, येलो सफ़ायर. रेस्क्यू रेमेडी ऑप्शनल है. बहुत सीवियर प्रॉब्लम हो तो आप रेस्क्यू रेमेडी ऐड कीजिएगा. मैं यहाँ पे रेस्क्यू रेमेडी स्किप कर रही हूँ. अगर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप रेस्क्यू रेमेडी ऐड कर सकते हैं, या फिर किसी को भी रेस्क्यू रेमेडी जब बहुत सीवियर प्रॉब्लम हो तो ऐड कर लीजिएगा आपका, या फीवर आ रहा हो अगर कफ कोल्ड के साथ तब ज़रूर ऐड कर लीजिएगा. मैं यहाँ पे रेस्क्यू रेमेडी स्किप कर रही हूँ. क्रैब एप्पल, वॉलनट, वाइट चेस्टनट, येलो सफ़ायर. क्रैब एप्पल, वॉलनट, white chestnut, yellow sapphire. Crab apple, walnut, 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 white chestnut, yellow sapphire. Release resistance on from the cellular level. I am releasing all my thoughts, emotions, and memories from that part of my mind, body, and soul which caused me cough, cold. Crab apple, walnut, white chestnut, yellow sapphire. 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 Crab apple, walnut, white chestnut,
yellow sapphire. Release resistance on from the cellular level. I am releasing all my thoughts, emotions and memories from that part of my mind, body and soul which caused me cough, cold. Crab apple, walnut, white chestnut, yellow sapphire. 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 Release resistance on from the cellular level. I am releasing all my thoughts, emotions and memories from that part of my mind, body and soul which caused me cough, cold. Now I am taking the mantra. Om Hum Vam Jum Saha. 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 Release resistance on from the cellular level. I am releasing all my thoughts, emotions and memories from that part of my mind, body and soul which caused me cough, cold. Om Hum Vam Jum Saha. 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 Release resistance on from the cellular level. I am releasing all my thoughts, emotions and memories from that part of my mind, body and soul which caused me cough, cold. Om Hum Vam Jum Saha. Om Hum Vam Jum Saha. आप चाहे तो अपना हैंड भी चेंज कर सकते हैं अगर आपको पेन होता है तो.
ओके। ओम हूं वम झूम सः, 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 ओम हूं वम झूम सः। किसी भी साइड में टैपिंग की जा सकती है, इधर लेफ्ट साइड या राइट साइड। ओम हूं वम झूम सः, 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 ओम हूं वम झूम सः। Release resistance on from the cellular level. I am releasing all my thoughts, emotions and memories from that part of my mind, body and soul which caused me cough, cold. तो ये थी EFT। इवन जिन्हें टॉन्सिल्स हो, ब्रोंकाइटिस का प्रॉब्लम हो, किसी भी तरीके का चेस्ट में प्रॉब्लम हो रहा हो EFT से, यानी कफ कोल्ड बहुत पुराना हो, ड्राई कफ हो, किसी भी तरह का कफ हो, अगर आप ये वाली EFT कर लेंगे तो यू विल हील बेटर। अगर बहुत ज़्यादा दिन से कफ कोल्ड है तो डू इट फॉर एटलीस्ट 1 और 2 वीक्स, सो दैट वो पेरिनियल जो बार बार रिपीटेशन हो रहा है कफ कोल्ड का वो आपका ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आपकी बॉडी में से वो रेसिस्टेंस ख़त्म हो जाएगी, वो रिपीटेटिव जो सेल्स बार बार एक्टिवेट हो रहे हैं जो आपको कफ कोल्ड कर रहे हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। सो आई होप आज का वीडियो समझ में आया, पसंद आया होगा, बहुत हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए कफ कोल्ड के लिए। अगर पसंद आया तो डू लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल, फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड फेसबुक, और वहाँ पे मैं बहुत सारी टिप्स ट्रिक्स शेयर करती रहती हूँ, लेटेस्ट टेस्टिमोनीज पोस्ट करती रहती हूँ जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल प्रूव हो सकती है। एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर योर टेस्टिमोनी विद मी एंड डू मेंशन इन कमेंट बॉक्स कि आपने EFT अगर किया तो आपको क्या बेनिफिट हुआ।